Himakshi. Yes, my name is Thord. I'm from Norway. Actually, we just happened to pass through one of a video of Jagat Guru Kripalu Parishad in YouTube, and that's what created the sense of inquiry about to know about more about this, and that's how we landed up here. Maharaj's philosophy is something which we can truly connect with because it relates to what we feel, what we think, and how we can actually transform our lives, and because we see that life is not just about earning or studying or just living just like hog, you know, eating, sleeping, defending and all these things. It's more about finding the true purpose, and when we listen him speak about all these things, we see that there is more than what we are doing right now. It is the ultimate bliss, isn't it, to become selfless. That is the ultimate aim of life. We feel surprised because when we see in the world today, everyone is running for their own interest. Primarily, everyone thinks only for themselves. But here we see that somebody working so hard for these children, and it shows that it actually exemplifies the fact that when we only concerned about taking and taking, it only reflects the greediness in us. But when we do the taking and giving, it reflects transaction. But when it is only about giving and giving, it reflects true love. So we see that what Maharaj said, he's actually doing it in true practice, and we really feel inspired. Actually, no matter how much we say, it will always be very, very less, because we see that they work super tirelessly, and we have personally seen how Didi gets up early morning, more even earlier, like 1 o'clock, and the whole day they work tirelessly, one after the another. Now this event got over, now they're going for another event, and then they'll have another session. So it's like a non-stop. And we, even at this age, we feel like so tired and bogged down. But we see the so much energy and enthusiasm even at this age is truly inspiring. Shukla, I am 10 years old. I live in Kunda Pratapgarh. I am a student of Kripalu Balika Primary School. मुझे ये distributions बहुत अच्छे लगते हैं क्योंकि महाराज जी हम बच्चों को ये bag, copy ये सब देते हैं और हमें इन सब की बहुत ज़रूरत भी पड़ती है. हमारी दीदी बहुत अच्छी हैं. दीदी के लिए कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ और उनके चरणों में सत सत नमन करती हूँ. राधे राधे, मेरा नाम श्रेया मिश्रा है और मैं राजापुर के एक छोटे से गांव ममेपुर से बिलोंग करती हूँ, और मैं महाराज जी द्वारा स्थापित पालू बालिका इंटरमीडिएट कॉलेज की छात्रा हूँ. इस समय मैं क्लास 11th में हूँ, और जो कुछ भी महाराज जी ने दिया है हमें, वह उन्हीं की कृपा से है. और 10th में भी जो हमारा जो परसेंटेज आया है वो बहुत अच्छा आया है, क्योंकि अभी तक यहाँ पर किसी का भी आउट ऑफ 120 स्टूडेंट्स में 66 बच्चों का नहीं आया था. तो और महाराज जी ने हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं, और उसके बारे में वर्णन करना तो हम नहीं कह सकते शब्दों में, क्योंकि उन्होंने हमारे लिए बहुत कुछ किया है. तो जो उन्होंने किया है इसके लिए बहुत बहुत थैंक यू. और वो मेरे साथ हमेशा रहते हैं, और एक पंक्ति उनके लिए बोलना चाहती हूँ मैं कि महाराज जी और दीदी हम जिधर देखते हैं आपकी तस्वीर नज़र आती है कि महाराज जी और दीदी हम जिधर देखते हैं आपकी तस्वीर नज़र आती है सच कहती हूँ दीदी आपकी सूरत में मेरी तकदीर नज़र आती है.
दीदी आपके इस हंसते हुए चेहरे ने क्या कुछ नहीं छिपाया कि दीदी आपके इस हंसते हुए चेहरे ने क्या कुछ नहीं छिपाया, लाखों गमों के रहते हुए भी हर महफिल में मुस्कुराया। मेरा नाम गार्गी पांडे है, मैं मनार से आती हूँ जो कि मनगढ़ के पास में है, और मैं यहाँ आके बहुत स्पेशल फील करती हूँ क्योंकि पहले मैं यहाँ मतलब यहाँ आने का मेरा कोई गोल नहीं था, लेकिन अचानक से मुझे यहाँ एडमिशन मिला तो मुझे लगता है कि वो महाराज जी की कृपा है, उन्हीं की वजह से मैं यहाँ आई हूँ। और यहाँ आके मुझे एक अच्छी एजुकेशन ही नहीं बल्कि एक मुझे सोशल लाइफ के बारे में भी पता चला है। मैं स्पिरिचुअल लाइफ से भी मैं यहाँ पे आके जुड़ी हूँ, और मैं ये मानती हूँ कि महाराज जी की ये बहुत बड़ी कृपा है कि मैं यहाँ आई हूँ और मुझे यहाँ इतनी अच्छी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। आज हम लोगों को यहाँ बैग मिला है, पेंसिल, पेन, इरेजर, शॉर्पनर, लंच बॉक्स, बॉटल, कॉपी वगैरह मिली है। हम उसको यूज़ करते हैं, हम अपनी नोट्स बनाते हैं, और जो लंच बॉक्स है, बॉटल है, उसको भी हम डेली कैरी करके आते हैं। राधे राधे दीदी, मेरा नाम सिद्धि त्रिपाठी है, मैं अत्तानगर कुंडा प्रतापगढ़ से आई हूँ। दीदी इससे हमें पढ़ाई लिखाई और बाकी चीज़ों में भी मदद मिलेगी। दीदी दीदी मुझे स्कूल बहुत ही अच्छा लगा, यहाँ पर निःशुल्क शिक्षा मिलती है, जो यहाँ निःशुल्क शिक्षा मिलती है। दीदी राधे राधे, मैम मेरा नाम रिया त्रिपाठी है, मैं जगदीशपुर नई बाज़ार कुंडा प्रतापगढ़ से हूँ। ये है कि मतलब काफ़ी यहाँ की जो पॉपुलेशन है बहुत गरीब फैमिली से भी लड़कियाँ आती हैं। मैम हर जगह लड़कियों को पढ़ाने के लिए कोई इतना सशक्त नहीं है, क्योंकि कुछ तो इनकम हो गया और कुछ लोग पढ़ाना भी नहीं चाहते हैं, तो निःशुल्क होने की वजह से उनको शिक्षा के लिए प्रमोट किया जाता है, जिससे कि वो पढ़ने में निशुल्क है तो सभी भेज सकते हैं, गरीब से गरीब इंसान भी। और एक तो अच्छी फैकल्टी है मैम, हर नॉलेज में भी बेहतरीन है, अच्छे टीचर हैं, तो किसी चीज़ की कमी भी नहीं है, और प्लस ऐसे हेल्प मिलती है तो सब अपने बच्चों को प्रमोट करते हैं शिक्षा के लिए। मैम यहाँ अनुशासन बहुत अच्छा है कि मतलब एक रेगुलरिटी है, अनुशासन है, टाइम पाबंद बनाया जाता है। जैसे कि हमारी दीदी ही हैं, बड़ी दीदी, तो वो एक टाइम देती हैं तो वो उसमें एकदम पंक्चुअल रहती हैं टाइम पे, से तो बच्चों को सीख मिलती है कि टाइम पे जो चीज़ें, टाइम निकल गया तो फिर वापस नहीं मिलेगा। राधे राधे, मेरा नाम सुहानी गहरी है, मैं शांति नगर कुंडा प्रतापगढ़ से आई हूँ। मैं आज बहुत खुश हूँ और मुझे बहुत गर्व है कि मुझे इस स्कूल में पढ़ने का और शिक्षा प्राप्त करने का मौका मिला, और मैं दीदी को दिल से धन्यवाद करना चाहती हूँ। उन्होंने हमें इस स्कूल में शिक्षा प्राप्त करने का मौका ही नहीं बल्कि बहुत कुछ भेंट भी किया है, जिससे हमारी पढ़ाई बहुत अच्छे से चलती है। मैम यहाँ मुझे सबसे अच्छा लगा कि मैम यहाँ पढ़ाई भी बहुत अच्छी होती है, मैम हर टीचर हमें बहुत अच्छे से समझा कर पढ़ाती हैं, और मैम बहुत अच्छे मैनर संस्कार सिखाती हैं। मेरा नाम साक्षी यादव है, मैं लरू से आई हूँ। तो यहाँ का डिस्ट्रीब्यूशन, यहाँ का अनुशासन, ये सब बहुत अच्छा लगता है, और यहाँ की डिसिप्लिन है, यहाँ की दीदी तीनों सब बहुत अच्छे लगते हैं, महाराज जी बहुत अच्छे लगते हैं, वो हर साल हमारे लिए अनेक डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, इसलिए ये मुझे स्कूल बहुत अच्छा लगता है। बड़ों का सम्मान करना और अपने गुरुजनों से श्रेष्ठता से बात करना। राधे, मेरा नाम रिया जायसवाल है, मैं सुभाष नगर कुंडा प्रतापगढ़ से आई हूँ। मुझे महाराज जी की फैमिली में आके बहुत अच्छा लगा, क्योंकि यहाँ पे हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलती है जो कि सोसाइटी के बाहर हमें नहीं मिलती है। हमें हर चीज़ें मिलती है यहाँ पे, बहुत सारी फैसिलिटीज़ भी मिलती है, और ये भी पता चलता है कि लोग समाज में हमारे कैसे होते हैं और हमें उन्हें कैसे ट्रीट करना है या फिर वो हमें कैसे ट्रीट करते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमने ये सीखा कि यहाँ की डिसिप्लिन काफ़ी अच्छा है, और लोगों की रिस्पेक्ट करना सीखा, हमारे पेरेंट्स की रिस्पेक्ट करना सीखा। और तो और मैंने ये भी सीखा कि हम यहाँ पे जो गरीब लोग होते हैं उनकी कैसे हेल्प कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। मुझे एक ऐसा इंसान बनना है जो कि लोगों की हेल्प करे हमेशा, मतलब सबके सामने जो लोग हैं उनके सामने हल्का झुके, ताकि मतलब अपने एटीट्यूड को ना शो करके अपने ग्रेटिट्यूड से रहे, क्योंकि ये चीज़ें मैंने महाराज जी से सीखा हुआ है, तो मैं उन्हीं के जैसे उन्हीं की आज्ञा का पालन करना चाहूँगी। राधे राधे, मेरा नाम साक्षी मिश्रा है और मैं यहीं सुभाष नगर से हूँ, और मेरे लिए अत्यंत गर्व की बात है कि मुझे प्रारंभ से महाराज जी का संरक्षण प्राप्त हुआ है। मैंने प्राइमरी से अभी तक की शिक्षा कृपालु शिक्षण संस्थान से ही प्राप्त की है, और मुझे बड़ा होकर महाराज जी की तरह, दीदी की तरह बनना है, जो अपने एटीट्यूड ईगो को साइड में रख के समाज की सेवा करना है, लोगों की मदद करनी है,
और हमेशा मतलब सभी का साथ देना है, सब जो दुखी हैं उनकी मतलब खुश उनको करना है। हाँ, हम सभी को हर साल ये दीदी देती हैं ताकि हम लोगों को कोई भी दिक्कत ना हो आगे चल के। हम लोग को समय समय पर सब कुछ यहाँ पे मिलता है, कॉपी किताब बैग्स टिफ़िन सब कुछ दीदी देती हैं, ताकि अगर कोई भी हम आर्थिक रूप से अगर हम ना लेने में सक्षम हों तो वो हमें समय समय पर सब कुछ वितरित करती हैं, और इसी तरह हमारे लिए उपयोगी है। राधे राधे, मेरा नाम वर्तिका सिंह है और मैं कृपालु बालिका इंटरमीडिएट कॉलेज की स्टूडेंट हूँ। मैं महाराज जी एज़ वेल एज़ दीदी को बहुत बहुत थैंक यू करना चाहती हूँ, क्योंकि दीदी ने ना केवल हमें एजुकेशनल एरिया में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया है, बल्कि हमें स्पिरिचुअलिटी के क्षेत्र में भी आगे बढ़ने के लिए हमारे लिए एक प्रेरणा का काम करती हैं। स्कूल में आके ना केवल मैंने डिसिप्लिन सीखा, बल्कि अपने बड़ों का सम्मान करना, खुद पर आत्मनियंत्रण करना, अपने गुस्से को कंट्रोल करना, और जब से मैंने महाराज जी के लेक्चर्स देखना शुरू किया है तब से मैं अपने गुस्से पे बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर सकती हूँ, और बुरी सी बुरी सिचुएशंस में मैं अपने आप को कंट्रोल कर पाती हूँ और अपने आप को पॉजिटिविटी की तरफ ले जा पाती हूँ। मैं बड़े होके एक टीचर बनना चाहती हूँ। टीचर मैं इसलिए बनना चाहती हूँ क्योंकि मुझे बच्चे बहुत पसंद हैं, और मैं बच्चों को ना केवल एजुकेशनल एरिया में आगे बढ़ाना चाहती हूँ, बल्कि उन्हें मेंटली सपोर्ट करना चाहती हूँ, ताकि वो अगर एक सक्सेसफुल जैसे इंजीनियर डॉक्टर ना भी बन सके तो एक्चुअल में वो अपनी देयर गुड लाइफ और वो दूसरों की मदद कर सकें और हमेशा पॉजिटिव फील कर सकें, क्योंकि इंसान जब पॉजिटिव फील कर सकता है तो वो कुछ भी कर सकता है।